पुरपुरी नामक जंगल में एक टोनी चिड़िया रहती थी। वह बहुत ही अच्छी थी। उस जंगल से एक दिन वीर गुजर रहा होता है। तभी वीर को देखकर वह चिड़िया बोलती है, अरे वीर, तुम कहाँ जा रहे हो? मुझे भी अपने साथ ले चलो। तभी वीर उड़कर जाता है और उस चिड़िया से बोलता है, अरे चिड़िया, क्या बात हो गई? मुझे भी बताओ, तुम्हारी क्या समस्या है?